हेलो दोस्तों, यूट्यूब में आपका स्वागत है। और अभी देखो प्लेटिना का इंजन देखो कैसे पूरा क्लीन कर दिया है हमारे बच्चे। अब इसको जो है पूरा इंजन कैसे फिटिंग होता है, पूरा A to Z गियर का आपको कैसे पूरा फिटिंग होता है, पूरा चीज़ दिखाने वाला हूँ मैं आपको। तो वीडियो में बने रहिए। ये आपको बोले तो 25 को मॉर्निंग में इसका इंजन पूरा फिटिंग करता हूँ, तो इसके हिसाब से आपको पूरा बताता हूँ वीडियो में। तो हमारे चैनल को जो भी सब्सक्राइब नहीं करें सब्सक्राइब कर लीजिए और लाइक कीजिए, कमेंट्स कीजिए। प्लीज़ दोस्तों लाइक जरूर कीजिए।